जाओ जाओ चलो नहाओ। रिद्धि चलो जल्दी चलो। रिद्धि ठीक है बेटा, नहाते रहो, आ क्यों रहे हो वापस? चलो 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 रिद्धि चलो चलो बेटा चलो, जाओ जाओ जीजी के साथ। नहीं नहीं वापस नहीं आना। आप तो ये बोल के आए थे ना मुझे नहाना है। चलो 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 वहाँ अंदर जंप करो, जंप वहाँ पानी में जाके जंप करो जहाँ जीजी है। जहाँ जीजी है वहाँ पानी में जाके जंप करो। चलो जाओ जाओ जाओ। तब तो कहती मुझे नहाना है पापा। फोन काट दी। मम्मा आ गई क्या? बोलो बोलो। जंप और जंप। दीदी आप भी जंप करो। कम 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 फास्ट। कम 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 फास्ट। जीजी से ज़्यादा जंप करने। चलो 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 जंप करके दिखाओ। दिखाओ जंप करके। करो जंप। कर दो। फोन काट दी। मम्मी आ गई। फोन काट दी। मम्मी आ गई क्या? चलो ऐसे आप जंप करो। क्या हुआ? आप भी हाथ लगा के देखो। क्या हुआ दीदी? मैंने फोन काट दी। रिद्धि कोई गाना सुना देगा? पानी दी गल गाना सुना देगा? पानी दी गल। रिद्धि पानी दी गल वाला गाना सुना दे। कुक्कू गंदा बेटा। जंप करके दिखा दे। जंप करके दिखाना। जंप जंप करना। जंप अरे वाह, ऐसी जंप करके दिखाई। ऐसी स्लीपर पहनो आप जी। इससे रिद्धि से ज़्यादा जंप करो आप। कुक्कू से ज़्यादा जंप करके दिखाओ आप। जंप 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 जंप। अच्छा सुनो, ऊपर मुंह करना। ऊपर सुनो सुनो लिसन। ऐसी आप ऊपर को मुंह करके दिखाना। आंखें खोलो। आगे खोल के दिखाओ। कुक्कू कुक्कू इधर आना। कुक्कू इधर आओ। कम फास्ट। कम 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 फास्ट। अब ऊपर मुंह करके दिखाना। दोबारा करना। एक बार वन मोर टाइम। कुक्कू जंप करके दिखाओ। जंप जंप ऊपर करना। ऊपर मुंह करके कौन दिखाएगा? सो आप क्या कर रहे हो बेटा? क्या कर रहे हो? योगा। ठीक है कर लो। आप तो वीडियो बना दो। दोनों आ रहे। कुकू आप भी कर लो।
सही से रखो हाथ। देखो जीजी ने कैसे रखे हाथ, सही से करो। ऐसे यूं यूं करके, ऐसे यूं, वहाँ पे पैरों पे, अपने पैरों पे। सिखा दे इसको भी। हाँ अब खड़े होके करो एक्सरसाइज, चलो अब खड़े होके करो एक्सरसाइज। यशस्वी खड़े होके ऐसे हाथ ऊपर कर लो, हाथ ऊपर जोड़ लो, ऐसे ऐसे यूं जोड़ लो, यूं, हाँ ऐसे। रिद्धि जीजी को देखो, आप भी करो ऐसे, ऊपर करो सीधा, हाँ ऐसे करो आप भी रिद्धि। यशस्वी नीचे नहीं आना। अब एक पैर ऊपर उठा लो, सुनो, कौन सा आसन है? ताड़ आसन। एक पैर यहाँ घुटने पे रखो, घुटने पे। ऐसे रिद्धि आप भी करो, हाथ ऊपर करो। अरे वाह। पहले हाथ ऊपर करो। यस यस। मेरे पैर अपने ऊपर। पुशअप वाला करो, नीचे हाथ रख के पुशअप लगाओ। हाँ ये वाला करो। यस यस। पुशअप ऐसे थोड़ी होता है, ऐसे यूं लेट के यूं यूं, और हाथ नीचे रख के, वो वाला। ऐसे? हाँ यस। रिद्धि रिद्धि रिद्धि, कुक्कू। कुक्कू कम फास्ट, जल्दी आओ जल्दी आओ, जंप करो, जीजी के पास में जंप करो। जीजी के ऊपर पानी डाल दे उठा के, पानी डाल दो जीजी के ऊपर। जंप करो, ऐसे हाथ में चोट लग सकती है। अरे जीजी तो योगा कर रही है, ऐसे रिद्धि जीजी योगा कर रही है, आप भी कर लो। ऐसा? हाँ ओए, मारना नहीं है। देखो दीदी। वाली। अबे माली माली माली। ओ नहीं माली माली। अबे बात आ गई। ये क्या हो रहा है? बात आ गई। हैं? ये बात आ गई। बारिश ऊपर गिर जाती है ऐसे? अच्छा जी। दीदी आँख खोलिए। दीदी कैसे बंद हो गया? दीदी देख मुझे, मेरी तो आँख खुली है, तेरी कैसे बंद हो रही है? पापा पापा, जब मेरी आंखों पे बूंद गिरती है मैं अपना आँख खोलना सीख जाता हूँ। जीजी जीजी लेट जाओ बारिश में फिर से, अन्ना अन्ना अन्ना। लेट जाओ बारिश पैर में, पे जाओगे कितने सारे। लेट जाओ बारिश में फिर से। यहाँ ऐसे कहाँ को लेटे की यहाँ। तेरी आँखों में बूंद गिरती है, मेरे नहीं गिरती। आ गए। अच्छा लग रहा है ऐसे लेटना बारिश में? हाँ। आप भी आ जाओ। चलो ये छूट चलो मिर्ची। मिर्ची आज को लो लो लो। हाँ? नीचे चले? नहीं चलो। नहीं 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 नहीं। मम्मा आ गई। फोन कर मम्मा। सुनो सुनो, फोन कर मम्मी आ गई। क्या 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 कह रहे हो? फोन कर मम्मी आ गई ना। फोन काट दी, मम्मी आ गई। नहीं ये फोन कर। चलो वो गाना सुनाऊंगा आपको, नीचे चल के पानी दी की गल करते। मेरी पान की काले नहीं। और कौन सा सबसे प्यारा कौन है? मैं तबे वाला कौन है नहीं। और कौन सा गाना सुनोगे? नहीं। चलो नीचे चलो, छन छन बोले, नीचे चलो नीचे, बोले, मैं कह रहा हूँ नीचे चलो। छन छन बोले, बोले, सागर, सागर। आप नीचे चल रहे हो? हाँ
रिद्धि हाँ। नीचे चल रहे हो? हाँ। चलो फिर चलो चलो। रुक जाओ, पहले थोड़ी